तो दोस्तों ये गाड़ी 2-3 गैरेज जा चुकी है और इसमें प्रॉब्लम नहीं मिल रहा है। तो अब फाइनली हमारे पास ये गाड़ी आई है और हम इसको स्टार्ट करके चेक करेंगे कि क्या ऐसा साउंड आ रहा है जो 2-3 गैरेज जाकर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। ये गाड़ी को चालू करके हम चेक करते हैं कि क्या साउंड आ रही है इसमें से। रेस कर। बस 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 इसका टर्बो का पाइप फटा है। तो दोस्तों इसमें कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। ये जो टर्बो का पाइप है उसमें पाइप फटने के कारण जब रेस कर रहे हैं गाड़ी तो ये आवाज़ चेंज हो जा रहा है और ये पाइप फट जाने के कारण ऐसा हुआ। ये पाइप यहाँ से फटा है इसलिए ऐसा आवाज़ आ रहा है। तो भाइयों ये वीडियो बनाने का मतलब ये था कि जब भी ऐसा कुछ आवाज़ आए तो एक बार ज़रूर केबिन उठा कर देख लो। अगर केबिन उठती है गाड़ी की तो, अगर गाड़ी की केबिन नहीं उठती है तो गाड़ी के अंदर दोनों साइड में ज़रूर चेक करो सही से। कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहता है तो ही गाड़ी में डिफ़िकल्ट आवाज़ आता है। तो ज़रूर से ज़रूर ध्यान दे के चेक किया करो। देखो यही है वो पाइप है जिसको हमने ओपन कर लिया है और ये पाइप फट जाने के कारण ही ऐसा हो रहा था। आवाज़ जो चेंज हो रहा था, इंजन का साउंड चेंज हो रहा था, वो इसी के कारण हो रहा था। तो हम इसको ओपन कर लिया और यहाँ पे एक नया रिप्लेस कर देंगे, हम दूसरा पाइप लगा देंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लो और भी वीडियो देखना चाहते हो तो बेल आइकन भी ऑन कर लो ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। ओके बाय।